खाली 200 रुपये 200 रुपये 250 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये ये अच्छा है 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये करो पुजारी 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये हो गए माँ 600 रुपये 600 रुपये करो जी ये बोलो बगैर का बोलो ये बोलो अबे बोलो 1000 रुपये 1100 रुपये 1200 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1600 रुपये 1600 1700 रुपये 1700 1800 1900 2000 2100 2200 2300 2300 2300 रुपये 2300 रुपये 2300 रुपये 2400 रुपये 2500 लगाई ले ले 2400 रुपये छोड़ू एक 2400 2500 2500 2500 रुपये 2500 रुपये 2500 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये 2700 रुपये 2700 रुपये 2700 रुपये करो जी बंदे 500 500 500 600 700 800 900 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये करो अभी बोलो 100 200 200 रुपये 200 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये करो जी अम्मा बोलो 300 400 500 500 हाँ 500 रुपये 500 रुपये ये अच्छा माल है ये वोच माल है 2500 जाते हैं 300 रुपये ये 500 रुपये 500 रुपये ये 160 काटो तो बहुत निकलता है इसे 500 रुपये 500 रुपये करो जी बोलो 500 600 600 600 700 800 900 1000 1100 1200 1300 1300 रुपये 1400 1500 1500 1600 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये करो जी सलीम पटेल बोलो 3 बोलो 3 बोलो 100 200 300 300 300 300 300 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये तो 300 रुपये 300 रुपये ಚಪ್ಪರ್ ಪಾಡಿಕೆ ದೇತೆ 300 रुपये ಕೇಳ ಬಂದಿನ ನಾವು ಅವ 2 ವರ್ಷ ಇತ್ತು ನಾನು 18 ಹೊಡ್ತೀನಿ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಹಿಂಗದ ಆಟ 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये ये अच्छा है निकलता है इसमें अच्छा हाँ अरे पर सभी जाना 300 ये लगा रहे 500 300 350 बोले 350 करो 300 करो 350 रुपये 350 रुपये बोले पुजारी 350 रुपये 350 रुपये करो 1500 1600 1700 1800 1900 2000 2100 2200 2300 2400 2400 2400 रुपये 2400 रुपये 2500 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये 2700 रुपये 2700 रुपये 2700 रुपये 2700 रुपये 2700 रुपये करो शंकर 1000 रुपये 1100 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1600 1600 रुपये
1600 रुपये करो जी छोड़ यार तेरे मम्मी छोड़ो दिला बोलो 100 रुपये 100 रुपये 100 रुपये 100 रुपये 150 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 250 रुपये 250 रुपये करो जी बोलो 500 600 700 800 900 1000 1100 1100 1200 1300 1400 1400 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये जाने हुसैन माँ 1400 रुपये 1400 रुपये हमारे भान का तो 1400 रुपये 1500 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये करो बोले 1500 1600 1700 1800 2000 2100 2200 2300 2400 2500 2600 2700 2800 2900 3000 रुपये 3100 रुपये 3100 रुपये एक एक करो 1300 1300 1300 1400 1400 1500 1500 रुपये करो संग्राम दो करो किसे किसे देती दो सुन लो आशी पे एक लेस है उसमें बोलो 600 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये करो शोभा